बेटा मेरा हाथ बहुत दर्द कर रहा है, अब कपड़ा नहीं पीछा रहा है। कोई कपड़ा धोने वाली मशीन होती तो आराम हो जाता। मामा, मैं आपको दर्द में नहीं देख सकता। मैं वॉशिंग मशीन लाकर ही रहूंगा। एक वॉशिंग मशीन दे मैनेजर, तो निकल जा यहाँ से भिखारी। एक दिन पूरी दुकान खरीद लूंगा। सपने देखना बंद कर। औकात शब्दों से नहीं, मेहनत से बनती है। दिन रात मेहनत, दर्द, पसीना, पर हार नहीं। आज मैं वो बन चुका हूँ जिसे कल भिखारी कहा गया था। जा रहा हूँ मैनेजर का औकात दिखाने। मैनेजर, अब ये पूरी दुकान मेरी है और अब तुम यहाँ से निकल जाओ। हल बेटा, तू बहुत अच्छा बेटा है। बस माँ, अब आपको कभी दर्द नहीं होगा।